आपण को बहुत जोर रे काश हेबो बड़ लोक मानकर बहुत जोर रे काशरे कफ आसबनी आपन को बारंबार ड्राई कफ हबार अन्यतम कारण क्लाइमेट चेंज ठंडा एलर्जी एवं आपणकर आटमोस्फियर पाई ए जिनस होता है। मेडिसिन रे कौन करेंगे मेडिसिन रे आपणकर आंटीहिस्टामाइन एवं लिकोट्रिन एंटागोनिस्ट लिवोसेट्रिजिन एवं मोंटेलिवकास्ट मोंटिको मोंटेकेल्सी यही कैटेगोरी मेडिसिन आप खाईपर सन्ध्या खाली पेट्रे आंटीबायोटिक आवश्यक नहीं। डेक्स्ट्रोमेथाफेरन काश सिरप आप टस्क्यू डीएक्स बा आपणकर एस्क्रोल डी प्लस कफ सिरप 10 ml लेखा दिन को 3 थर अकॉर्डिंग डॉक्टर को डोज रे आप खाई पारिबे। देखिए 3-4 दिन आपको कमिज किंतु आप हल्का पर्सनाल केयर ने उषम पानी कुली करुवे गाधेबे आपड़ टे आवश्यक मुताबक केयर ने देखिए ड्राई कफ बहुत शीघ्र एवं बहुत माने